बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज आपके साथ मम्मा सीखेंगे मगज़ मसाला। इसे बनाने के लिए सबसे पहले कुकिंग ऑयल ऐड कर प्याज ऐड कर इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। प्याज को फ्राई करने के बाद यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। इसे अच्छे से फ्राई करने के बाद यहाँ पर पिसी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे। पिसी हुई लाल मिर्च ऐड करने के बाद यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और टमाटर ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद यहाँ पर नमक ऐड करके और टमाटरों की अच्छे से भुनाई करेंगे। यहाँ पर मसालों की अच्छे से भुनाई होने के बाद गरम मसाला और हरी मिर्ची ऐड करने के बाद इनकी भुनाई कर लेंगे। इन सब की भुनाई करने के बाद यहाँ पर हम मगज़ की भी भुनाई करेंगे। मगज़ की भुनाई करने के बाद यहाँ पर हमारा मगज़ मसाला बनके रेडी है। मुकम्मल रेसिपी जानने के लिए यूट्यूब चैनल पर जाके इसे ज़रूर देखिएगा। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। जज़ाकल्लाह।